Assalamu alaikum, welcome to my channel again. Today we're going to have another book review of an amazing book by Ryan Holiday, Stillness is the Key. It's an amazing book and a very good read. So, Stillness is the Key, it's by Ryan Holiday. And as you know, it's one of my favorite authors. And I really like his book, his concept and Stoic philosophy, and the way he describes it, it's amazing. So, as he says, stillness is the key. So, Ryan Holiday, basically, he tells the story about, and he takes different historical reference to it, and the way he tells the story and the way he reads the story like a beast, and the way he integrates all the historical references into a coherent systematic overview. So this is really important, how he relates and how he make them in a link so we can understand the idea how everywhere the Stoic philosophy has been used. As you know, Ryan Holiday ki har book mein three होते हैं sections होते हैं. This time we have mind, spirit and body. तो अब उसके अंदर he is so and he described it so well that we need to have the key to overcome our obstacles, our problems and to win any situation, any problem. So basically stillness है क्या? Stillness can be in any form. In every tradition of time has a new name for stillness. तो क्या नाम हर religion में, Islam में, Christianity में, Judaism में is to get calm, to still, you know, so to get still. And the Greek word for stillness is euthymia. And you know, euthymia, Ryan is also talks about it, and you know, Seneca also tells about euthymia. That's the tranquility, the level, the best in which you feel so comfortable and peaceful. That is tranquility, that feeling. So that is euthymia. euthymia, euthymia. Ab euthymia ka kya hai? Ke, you know, you just simply cannot get euthymia like that. You need to have to achieve that euthymia, that ultimate stillness, calmness, tranquility. आपको क्या करना पड़ता है? एक तो आप में consistency आनी चाहिए. किसी भी चीज़ को काम करने का तसलसल वो आपको बरकरार रखना होता है. और दूसरा जो बात है कि देखो, tranquility होती है, peaceful होता है, लेकिन it should be energized. It should be in a positive way. It should work in a positive way. अब Ryan Holiday की majority books में यही बात बताई गई है कि you need to be positive. You need to act properly and you have to act and react in the right way rather than in the destructive manner. So even in stillness, he's saying the stillness के अंदर जो आपको tranquility मिलेगी, वो जो आपको चाहिए, जो आपको वो पीस और calmness चाहिए, वो कैसे आप अवेल कर सकते हो? वो होगी जब आप में energized tranquility होगी. That means आप goal भी achieve करना चाहते हो, consistency भी रखना चाहते हो, लेकिन on the and side by side आप humble भी होंगे, आप में empathy भी होगी, आप grounded भी होगे. ये क्वालिटी दोनों, ये कॉम्बिनेशन होगा तो ही आपके अंदर यूथीमिया बिल्टअप होगा और आपके अंदर वो स्टिलनेस क्रिएट होगी. अब स्टिलनेस आप अगर देखो ना, आप इफ़ आई वुड से इंस्पायर्ड एंड ग्राउंडेड एट द सेम टाइम, यानी कि मोटिवेशन भी होनी चाहिए और साथ साथ आपके अंदर हम्बलनेस भी आनी चाहिए. यू शुड बी ग्राउंडेड बिकॉज ज़रूरी नहीं है, अदरवाइज यू विल इनकॉर्पोरेट ईगो इन इट. और ईगो आपको पता है क्या चीज़ है? वो तो आपके लिए सबसे बड़ा जहर है. तो अब इफ यू वांट टू अचीव स्टिलनेस एंड यू वांट टू अचीव यूथीमिया, जो ट्रैंक्वैलिटी है, तो उसके अंदर राइन हॉलिडे कहता है कि आपको इंस्पायर भी करना है चीज़ और साथ ग्राउंडेड भी रहना है.
तो बेसिकली ये हो गई म्याना रवि. हाउ इंटरेस्टिंग इज दिस. अब जैसे अगर आपने अचीव कर ली है स्टिलनेस, आपने वो ट्रैंक्वलिटी अचीव कर ली है, तो यू कैन ओवरकम एनी ऑब्स्टिकल इन योर लाइफ, रिगार्डलेस इमोशनल है या कोई भी आपका गोल ओरिएंटेड है, कुछ भी, इट कैन बी ओवरकम ईजली. अच्छा, अब राइन हॉलिडे ने एक और टिप दी है. वो ये टिप दी है कि टू अचीव स्टिलनेस व्हाट यू नीड टू डू इज दैट कि आपको फोकस होना पड़ेगा, स्ट्रेट टू योर गोल, फोकस ऑन योर गोल, एंड ओनली यू कैन विन योर ओन वॉर. बिकॉज हर एक की लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं. एज आई हैव ऑलवेज टोल्ड इन माई, आई टेल यू दैट इन माई वीडियोज, के प्रॉब्लम्स हर एक की लाइफ में है. इट इज़ नॉट अ परफेक्ट लाइफ, इट इज़ नॉट अ पैराडाइज. सो हाउ अबाउट एक्सेप्टिंग इट एंड डूइंग वर्क ऑन इट, और उस एक्सेप्टेंस के साथ उस खुशी को अवेल करने के लिए जो यूथीमिया है, जो आपको स्टिलनेस से मिलती है, वो म्याना रवि है. और प्लस उसके अंदर आप अपनी ईगो को साइड पे करते हो, और आप यानी कि आप अपनी वॉर, जो आपके अंदर इंटरनल वॉर है, जो फिजिकल वॉर है, दोनों आप अचीव कर सकते हो अगर आप ये अगर आप फोकस्ड हो, आप लोगों से ज़्यादा आप डिस्ट्रैक्ट नहीं हो रहे. बिकॉज ये की है, अगर आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो और चीज़ों से, वर्ल्डली अफेयर से, तो ऑब्वियसली it will be hard for you to overcome your obstacles, and then you can imagine what can happen and which must be happening at the time. So if you want to take any help from Ryan Holiday's book, Stillness is the Key, that is, focus yourself and be present, live in present. And the second uska hai point, that is the mind. अब माइंड में है कि ये आपके हाथ में है. जैसे उन्होंने एग्जांपल दी हर्बर्ट साइमन की. हर्बर्ट साइमन बेसिकली नोबल प्राइज़ विनर भी हैं, एंड ही इंट्रोड्यूस दिस एक्टिव क्या इकोनॉमी और डिजिटल मीडिया से रिलेटेड. ही सेड दैट, वो 1971 में कहा कि यू नो अ वेल्थ ऑफ इंफॉर्मेशन क्रिएट्स पॉवर्टी ऑफ अटेंशन. फॉर एग्जाम्पल, आपके पास एक्यूमिलेशन, जैसे आप आजकल के टाइम में वी हैव डिजिटल मीडिया, वी हैव डिफरेंट मीडियाज, एंड वी हैव एंडलेस इंफॉर्मेशन एवरीवेयर, यू नो, जस्ट ऑन अ क्लिक एंड यू कैन गेट एनी इंफॉर्मेशन. सो अकॉर्डिंग टू हिम, हर्बर्ट साइमन, के आपको अपनी वो जो इनपुट है, डिजिटल क्या दूसरी एनी इंफॉर्मेशन इनपुट जो आपको मिलना, आप लेना चाहते हो, इट शुड बी लिमिटेड. बिकॉज अगर लिमिटेड होगी तो ही आप फोकस्ड रहोगे, वरना आप उसके अंदर ड्यूरेट कर जाओगे, आप डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे और अपने गोल से दूर हो जाओगे. तो अगर आपने अपनी एक वॉर, और यू वॉन्ट टू अचीव योर गोल, आपको फोकस्ड रहना है, आपको अपनी इनपुट्स को देख के रहना है. अब फॉर एग्जाम्पल, अब राइन हॉलिडे, इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग बात भी, इट डिपेंड्स अपॉन यू. यू नो, डिजिटल मीडिया तो है, हर एक के पास है, एंड इट्स अप टू यू हाउ यू कैन मेक यूज ऑफ इट इन अ गुड वे, एंड हाउ यू कैन डिटोरेट योर सेल्फ और फिनिश योर सेल्फ एंड गेट डिसोरिएंटेड विद द अदर स्टाफ एंड विद योर गोल, और आप बिल्कुल ही ख़त्म भी हो सकते हो. तो इट्स ऑल इन योर हैंड. आप अपने ऑब्स्टिकल्स को ख़त्म भी कर सकते हो, आप हर चीज़ कर सकते हो. इट इज़ जस्ट योर माइंड व्हाट इट पिक्स. सो इवन फॉर योर सेल्फ, इवन फॉर योर किड्स, इट्स इन योर हैंड. एंड यू ऑल्सो ट्राई द किड्स टू अंडरस्टैंड इट, कि वो उनके हाथ में है. वॉट दे वॉन्ट टू सी इट. इफ दे सी समथिंग रॉन्ग, ऑब्वियसली वी आर गोइंग टू ऑफ ट्रैक. जस्ट लाइक दैट, अगर वही डिजिटल मीडिया से दे कैन लर्न समथिंग प्रोडक्टिव, वाई नॉट. इट इज़ गुड टू गेट एक्सपोज इन दिस सेंचुरी, कि अब हमें बच्चों को डिजिटल मीडिया के साथ इंटरेक्ट करने दें. बिल्कुल ज़रूरत है, बिकॉज हमने आगे जाना है, हमने वक्त के साथ
जाना है और उनके साथ प्रोडक्टिविटी अपनी फुल अवेल करनी है, उसका तरीका ही यही है कि आपको बच्चों को बताना है कि व्हाट राइट थिंग यू शुड ऑप्ट रादर देन ऑप्टिंग द रॉन्ग वंस. सो बेसिकली चूज द राइट इनपुट अब बिकॉज दैट इज बेसिकली द फूड फॉर योर माइंड. जो आप ऑब्स्टिकल्स हैं, जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं या एजुकेशन प्रॉब्लम्स, इमोशनल प्रॉब्लम्स, एनीथिंग, जो इनपुट्स आप डाल रहे हैं वही आपको मिलेगा. फॉर एग्जांपल, अगर आप थोड़ा सा अपना लोकली देखें तो हमारे जो सोप ड्रामास वगैरह होते हैं उसमें वॉट एवर यू सी इट यू गेट इट, यू गेट इन टू दैट मूड एंड यू ट्राई सींग एवरी वन इन द सेम वे. And that is kind of wrong and not productive at all. Trust me, it's not productive at all. Okay, so basically you should calm yourself, and to achieve your goals you need to be focused. That means limit your inputs and choose your information in informational diet consciously. तो अब मेरा question आपसे ये है, are you spending most of your time and like every day on too much of information? Yeah, are you trying to control it? And you are because if you are putting more time on the other extra information, you will be obviously away from your goal. And when you will be away from your goal, obviously you will have obstacles. Therefore, he says, the Ryan Holiday says, to calm down, limit your inputs, your digital inputs or any information you want to put, and be inspired, but at the same time be grounded. As wahi baat ke aapko apne humbleness, empathy honi bahut zaruri hai kisi bhi cheez ko achieve karne mein. Kehte hai na, phal da darakht hi jhukta hai, to it's in front of you. And there's another thing, badi interesting baat usne boli ki it's okay to say that I don't know. हमारे साथ प्रॉब्लम पता है क्या आता है, हम कहते हैं हमें सब कुछ पता है, हमें ये भी पता है, हमें we're not up to date, we're up to date, you know, कि ओ लोग क्या कहेंगे कि मुझे ये नहीं पता, मुझे आजकल what is happening, I'm not up to date. Listen, it's okay. It's really okay to say that I don't know about what happened this, but it's okay, you can tell me. बिकॉज इसमें एम्पथी भी आती है, इसमें हम्बलनेस भी आती है और उसमें ह्यूमैनिटी आती है. यू कॉन्ट बी यू आर नॉट अ रोबोट, यू कॉन्ट डू दैट. सो वाई टू पुट योर सेल्फ इन दैट हार्ड पोजिशन एंड टू मेंटेन दैट लेवल विच इज हाईली इम्पॉसिबल. सो मेक यूर लाइफ ईजी. अब थर्ड जो पॉइंट है बड़ा इंटरेस्टिंग, वो है जर्नलिंग. जर्नलिंग तो वैसे आई लव डूइंग दैट, बिकॉज जर्नलिंग इज दैट यू नीड टू राइट डेली वॉट आर योर टास्क, what you have done, what you want to do, and at the end of the night you take it, jo aapke aapne task kar liye hain, jo nahi kiye unko aapne phir apni first priority pe rakha hai. Basically ye na self evaluation hai, jaise hum apne time pe diaryan likhte the usi tarike se journaling hogi. Aur har intelligent insaan things to do list banata hai, cheeze banata hai taki to be more productive, aur wo self evaluation khud hi hoti rehti hai. Aur us self evaluation ka fayda ye hota hai ki aap apne best self aate ko touch kar sakte ho, aur jab aate ko touch karoge to euthymia, eudaimonia sab kuch hoega. आपको खुशी मिलेगी, आपको ट्रैंक्विलिटी आएगी, आपको सुकून मिलेगा, क्योंकि आप वहाँ तक जा रहे हो, आप अपने अच्छे सेल्फ जो आपने सोचा है आपका बेस्ट लेवल, उसको ऐसा ऐसा टच कर रहे हो, उसके नज़दीक जा रहे हो. हाउ इंटरेस्टिंग कि आप अगर ये छोटा सा टास्क है जर्नलिंग, उससे ही आपको बहुत हो जाएगा. शायद स्टार्टिंग में जर्नलिंग में इतनी अच्छी बातें लिखने को आपको ना मिले, शायद आप अपनी कोई स्टोरी भी लिखते हैं, लेकिन अपने टास्क जरूर लिखें कि व्हाट यू आर सपोज्ड टू डू टुडे एंड व्हाट आर द प्रोडक्टिव थिंग्स आई एम गोइंग टू डू, व्हाट थिंग यू नो कुड बी एनीथिंग. जर्नल्स का आपका है, आपके माइंड पे, इट्स अप टू यू. पहले अपनी आप अपनी जो भी अपनी फीलिंग्स है सब लिख दें, फिर आगे लिखें व्हाट हाउ यू वांट योर डे टू बी इन द बेस्ट वे. उस तरीके से आपने अपना दिन गुजारना है और उस तरह गुजारने की कोशिश करें. I'm not saying एकदम से होगा, but कोशिश करें, because इस तरीके से you can amend yourself and you can get better and you can and you're the best evaluation. Trust me, you're the best evaluation of yourself. Okay, you know there's one research के जो लोग journal लिखते हैं वो अपना काम, अपना task 42%
बेटर करते हैं उन लोगों से जो जर्नल नहीं लिखते, यानी कि वो टास्क के अपने जो ओरिएंटेशन होती है उनको टिक करते हैं, दे नो द टाइम एट व्हाट टाइम दे सपोज टू डू व्हाट, तो उनकी सेल्फ इवैल्यूएशन और चीज़ें इतनी बेटर होती हैं दूसरों से, और उनमें 42% चांसेस ज़्यादा हैं टू अचीव द गोल मोर क्विकली. हाउ इंटरेस्टिंग. सो आई होप यू गोइंग टू राइट योर जर्नल, यू स्टार्ट राइटिंग, इट्स फन. इनिशियली पहले मुश्किल लगता है, बट देन इट्स फन. If you know you're writing everything about yourself and you're writing what you want to do. Okay, number fourth is the soul. Soul is basically, agar soul, dekhiye agar aapki rooh khush hai, sukoon mein hai, sab kuch theek hai. Isme aapka religion bhi aata hai, spiritually bhi aap, dekho, aap energized hoge. आप अपने रिलीजियस एक्टिविटीज़ हैं उससे इन टच रहें, उनके साथ लिंक करें. वो आपका जो जर्नल होगा ना उसमें आप खुद इनको ऑपरेट करोगे, बिकॉज वन डे टू डे थ्री डे यू विल नो कि नो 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 आई नीड टू पुट दिस, बिकॉज सोल को ये खाना चाहिए, ये फूड चाहिए. वो फूड क्या है? स्पिरिचुअल. एंड उसके अलावा जब आप अपने आप को सेल्फ इवेल्युएशन करके आप अपने आप को बेहतर बनाते जाओगे, जिसके अंदर बेहतरी में आप रोज़ाना आए, आई होप कि कोई अच्छा काम, कोई ऐसा काम जिससे आप करो, कोई पॉजिटिव प्रोडक्टिव काम जिससे यू फील गुड एंड हैप्पी एंड यू बिकम थैंकफुल टू ऑलमाइटी एंड यू बिकम यू ट्राई टू बिकम योर बेस्ट सेल्फ. तो उसका फ़ायदा ये होता है कि आपके सोल को भी नरिशमेंट मिल रही होती है, आपकी रूह को भी नरिशमेंट मिल रही होती है. आपकी प्रेयर्स के अलावा, नमाज के अलावा, ये भी आपका, अगर ये आप इनकॉर्पोरेट करोगे तो इट्स गोइंग टू बी अ ग्रेट हेल्प. एंड दो दो काम हो रहे हैं, आप बेस्ट सेल्फ भी बना रहे हो अपने आप को, प्लस यू बिकमिंग अ गुड ह्यूमन बीइंग एंड यू आर गेटिंग मोर क्लोजर टू योर ऑलमाइटी. अच्छा, अब नंबर, अब है द बॉडी. अच्छा, अब याद रखना आपके पहले, जैसे ना अब सोल के अंदर पहले होता है यू आइडेंटिफाई व्हाट थिंग्स योर बॉडी इज क्रेविंग फॉर. फिर फॉर एग्जांपल कहते हैं ना, इंसान वही देता है जो वो चाहता है कि उसको दूसरों से मिले, बेसिकली. तो आप अर्ज करते हो उसके लिए, आपकी बॉडी अर्ज करती है. तो आप यू आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम देयर, देन यू अप्लाई वर्चू, उसके लिए क्या चीज़ करनी पड़ेगी टू अचीव टू ओवरकम दैट ब्लैंक. उस ब्लैंक को फिल करने के लिए आपको क्या क्या काम करने पड़ेंगे, क्या क्या चीज़ें आपको वर्चूज एक्ट करने पड़ेंगे जिससे आप उस काम को हेल्प करके कर सकते हो. और फिर इवेंचुअली आपका कि आप उसको, आपका बिहेवियर, आप उसको इम्प्लीमेंट कैसे कर रहे हो. देखो ना, आपने पहले आइडेंटिफाई किया प्रॉब्लम, फिर आपने उसके ऊपर वर्चू के क्या क्या काम मैं कर सकता हूँ, ये कर सकती हूँ रिलेटेड टू एनी ऑफ माय प्रॉब्लम्स और एनीथिंग जो मेरी रूह को सुकून मिले. फॉर एग्जांपल मैंने किसी को जाकर चैरिटी की, ओल्ड होम में जाकर किसी की मदद की, उनको मुझसे कोई मतलब नहीं है, बट आई वॉन्ट टू गो एंड हेल्प, आई वॉन्ट टू हेल्प एंड लिसन टू दोज पीपल, एंड फॉर दैट आई डिड दैट एंड आई फेल्ट गुड. एंड उसको करने के लिए बिहेवियर मेरा ये था कि आई वेंट देयर, आई वेंट विद गिफ्ट्स और व्हाट, एंड आई हेल्प देम एंड आई फेल्ट गुड वाइल टॉकिंग टू देम एंड अंडरस्टैंडिंग देयर प्रॉब्लम्स. सो दिस इज समथिंग एंड इट गिव्स मी अ गुड फीलिंग ऑफ लिसनिंग टू अदर पीपल, बिकॉज आई नो दैट दे कांट हेल्प मी आउट, दे कांट गिव मी एनी प्रॉफिट और समथिंग, बट आई वॉन्ट टू डू ह्यूमैनिटीली समथिंग फॉर पीपल विच हैव नथिंग कंसर्न विद मी. सो दिस इज़ समथिंग रियली इंटरेस्टिंग जो आप अप्लाई कर सकते हो. इसमें आप में एम्पथी आएगी, और एम्पथी एक इंसान की पर्सनैलिटी के लिए बहुत ज़रूरी है, इवन फॉर आवर किड्स एंड वी नीड टू टीच दम. अच्छा, अब एक है आखिरी, दैट इज़ द बॉडी. बॉडी के अंदर आपने जो आखिरी जो उसके 16 पेजेस हैं ना राइन, ये इसमें जो बुक में लिखे हैं, बहुत अमेजिंग. लाइक ही इज़ अ प्रोफिलिक राइटर, द वे ही राइट्स इट. एंड उसने एग्जाम्पल दी विल्सन चर्चिल की. विल्सन चर्चिल, आपको पता है, उन्होंने सिविल वॉर ख़त्म कराई, उन्होंने 500 पेंटिंग्स पेंट की, 10 मिलियन जर्नल्स लिखे, 40 बुक्स लिखी. थैंक यू विल्सन चर्चिल, यू हेल्प्ड अस सो मच. और मज़े की बात है,
कि अच्छा विंस्टन चर्चिल की जो थी ना उसका एक स्केल था, वो स्टैटिकली काम नहीं करते रहते थे. ही यूज टू डू हिज पेंटिंग, ही यूज टू डू हिज वर्क, दैट वाज हिज टाइम आउट, यू नो, टू रिलैक्स, टू अनवाइंड. तो उसमें वो जर्नल लिख रहे हैं, चीज़ें लिख रहे हैं, फिर दोबारा से फिर ऑफ, फिर दोबारा से काम करते रहे एग्रेसिवली एंड देन ऑफ. इसी तरीके से राइन हॉलिडे कह रहा है कि यू शुड टेक टाइम ऑफ. याद आया आपको, सिनेका भी यही कहता था, और उन्होंने तो ग्रीक और रोमन्स ने, ग्रीक ने तो हॉलीडे भी इस तरह इंट्रोड्यूस कराई. याद है आपको, बताया था मैंने आपको कि अराउंड 4:30 के बाद यू शुड नॉट वर्क, वी विल नॉट पास एनी बिल, जस्ट लाइक दैट. हमारी बॉडी को रिलैक्स करने की ज़रूरत है, आराम करने की ज़रूरत है. अगर आप पूरा एक बार अपना टास्क कंप्लीट करें फुली अच्छे तरीके से, फुल कॉन्सेंट्रेशन के साथ, एंड देन यू टेक एंड यू रिलैक्स, अनवाइंड योर सेल्फ, बी विद योर फैमिली, इन्जॉय दैट टाइम. उस टाइम पे कोई चीज़ दूसरी, बाकी काम की, बिजनेस की चीज़ ना इनकॉर्पोरेट करें, फिर दोबारा से अपना काम करें और फिर यू जाएं. ये ग्राफ था मिस विंस्टन चर्चिल का, विच रियली वर्कड वंडर्स, और वो हमें भी कह रहा है इसको अप्लाई करें तो यू विल इन्जॉय बोथ लाइफ एंड फैमिली टुगेदर. ओके, स्टिलनेस का तो आपको पता चल गया, मतलब एनर्जाइज ट्रैंक्वालिटी. और उसको ऑपोजिट क्या हुआ, उसको ऑपोजिट हुआ एग्जाइटी, जो हम आए दिन डिप्रेशन, एग्जाइटी, और हम जो चीज़ सुनते रहते हैं, मुझे टेंशन हो रही है, एग्जाइटी हो रही है, वो स्टिलनेस का ऑपोजिट है. अब इट्स ऑल इन योर हैंड्स, व्हाट टू ऑप, व्हाट नॉट टू ऑप. होपफुली वी इनकॉर्पोरेट स्टिलनेस इन आर लाइव्स टू, एंड आई होप इट विल बी अ गुड हेल्प फॉर यू, एंड थैंक यू फॉर लिसनिंग, एंड डू रीड, गिव अ रीड टू दिस बुक, दिस इज अमेजिंग. Thank you for watching. Bye-bye.